हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल चारेस ब्लॉग्स एंड ट्रैवल्स। तो फ्रेंड्स, आज आम जा गोटे हिडन वाटरफॉल को जहाँकि रायगड़ार चाटिगणा ग्राम अवस्थित अच्छी। चाटिगणा निकट थी वाटरफॉल को तो आप देखी किंतु यही वाटरफॉल को बहुत कम लोग देखी। तो फ्रेंड्स, जो मैंने मो चाटिगणा मंदिर ब्लॉग देखी ना जातु मो चैनल को आउ यही ब्लॉग को निश्चित भाव में देखूँ। तो फ्रेंड्स, चलतु स्टार्ट करवा आज वीडियो को। रायगड़ारू चाटिकणा आपण को 45 किलोमीटर दूरता पड़िबो। आउ चाटिकणारू एही वाटरफॉल आपण को 2 ରୁ 3 किलोमीटर मध्य पड़िबो। एही वाटरफॉल आपण को नियमगिरी पहाड़ रे थिबा कुर्ली गाँ जीवा रास्ता रे पड़िबो। तो फ्रेंड्स, आपण को किछि दूरता चलिकी अतिक्रम करिया को पड़िबो। तो फ्रेंड्स, चलतु आम शीघ्र शीघ्र वाटरफॉल पाखक जावा। यही वाटरफॉल को स्थानीयवासी गदगदा नाम देइचंती। स्थानीयवासी कहवा अनुजाई यही वाटरफॉल मंदिर पाखरे थिबा वाटरफॉल रु मध्य बहुत सुंदर अटे। तो फ्रेंड्स, चलतु आमे मध्य यही सुंदर वाटरफॉल को देखिबा। तो फ्रेंड्स, आपण मानकु एही वाटरफॉल केमिति लागिला मते कमेंट रे निश्चित भाव में जणांतु। आ फ्रेंड्स, लाइक करंतु, शेयर करंतु, आ सब्सक्राइब करंतु, बेल आइकन को दबे के रखंतु। तो फ्रेंड्स, देखाबा आ गुटे वीडियो रे। धन्यवाद।